So today we are going to start circles. Okay. For example, there are three circles. The circle number one, circle number two, circle number three. I am making a line PQ or a line L. I am making a line L. Okay. Again, a line L. And okay, so this in the first one is known as non-intersecting line. It is a line non-intersecting. Okay. When a line passes through a circle to only one point, that is known as tangent. And point P is known as point of contact. This point is known as point of contact. Clear? Yes, sir. Now, यदि कोई line circle को ही intersect कर दे, intersecting की बात हो रही है, this is known as secant. तो line क्या हो जाएगी? ये वाली line secant कहलाएगी. Okay? There is a difference between chord and secant. Chord क्या होता है? This is known as chord. लेकिन जब कॉर्ड सर्कल को ही इंटरसेक्ट करते दैट विल बिकम सेकंड. क्लियर सर? क्या कॉर्ड किसको बोलते हैं? दिस इज नोन एज कॉर्ड. ये कॉर्ड है ए बी. यस सर. लेकिन कॉर्ड की मैं लेंथ बढ़ा दूं, सर्कल को इंटरसेक्ट करवा दूं, तो दिस कॉर्ड विल बिकम नाउ क्या बन जाएगी? कॉर्ड सेकंड बन जाएगी. क्लियर? ओके सर. ओके सर. हाँ, नोट किया सर. एक सेकंड. हाँ सर. ओके. Now, just write the definition of tangent. What is tangent? Definition आएगी, filling the blanks in the form of anything can become. लेकिन दो मार्क्स के क्वेश्चन आ रहे हैं, लेकिन कुछ भी आ सकता है, पढ़ना उस समय. So, tangent, what is tangent? A tangent to a circle is a line. वो भी एक line ही होती है. That intersects the circle at only one point. That intersect the circle at only one point, or that passes through the circle through only one point. Okay, this is known as tangent. Clear? What is the definition of tangent? Okay. So, how many tangents can be drawn through one point? Only one tangent can be drawn through a point. Okay, एक point से सिर्फ एक ही tangent pass हो सकती है. Clear लिखा? ओके. नाउ थ्योरम 10.1. वी आर गोइंग टू स्टार्ट थ्योरम 10.1. दिस थ्योरम इज मोस्ट इंपॉर्टेंट थ्योरम. प्रूफ आएगा, प्रूफ है थ्योरेटिकल, लेकिन प्रूफ विल गोइंग टू कम. थ्योरम 10.1, द टेंजेंट at any point of a circle is perpendicular to the radius to the point of contact.
So the tangent at any point of a circle is perpendicular to the radius to the point of contact. What do you mean by this? For example, this is a circle with a center O. This is a tangent XY. For example, this is a tangent XY. P is the point of contact. OP क्या है? OP is the radius. Yes, sir. So what theorem says, the tangent at any point of a circle is perpendicular to the radius. So what it says, OP perpendicular XY है. This is the meaning of this theorem. OP is perpendicular to XY. Clear? So we have to prove this. Okay, we have to prove OP is perpendicular to XY. How? So for this, take a point Q on XY. Take point Q liya on XY. Join OQ. OQ ko join kiya. Clear? सर समझा नहीं, मतलब मैं क्या कहने जा रहा हूँ। सबसे पहले थ्योरम क्या कहती है, सबसे पहले समझो। थ्योरम ये कहती है कि ओपी रेडियस क्या होगी, टेंजेंट के ऑलवेज परपेंडिकुलर। थ्योरम ये कहती है, क्या कहती है, रेडियस इज परपेंडिकुलर टू द टेंजेंट। दिस इज द थ्योरम 10.1। ये समरी है थ्योरम 10.1। रेडियस क्या है, परपेंडिकुलर है। किसके परपेंडिकुलर है, टेंजेंट के। क्लियर? हाँ सर, यही हमको प्रूफ करना है। अब रेडियस क्या है भैया, इसमें कोई पूछेगा व्हाट इज द रेडियस इन दिस फिगर, ओपी। टेंजेंट क्या है, एक्स वाई इज द टेंजेंट। तो हमें ये चीज प्रूफ, सर आप इसका प्रूफ लिखा रहे हो क्या? हाँ, ओके। सो वी आर डूइंग द प्रूफ। सो व्हाट इज द फर्स्ट थिंग, टेक अ पॉइंट क्यू ऑन एक्स वाई टेंजेंट। एक पॉइंट क्यू लेना है ऑन एक्स वाई टेंजेंट, जॉइन ओ क्यू। थर्ड, कंपेयर ओ क्यू एंड ओ पी। कंपेयर ओ क्यू एंड ओ पी। तो व्हाट विल हैपन, वी नो दैट ओ क्यू इज ग्रेटर देन ओ पी। ओके, दिख रहा है, ओ क्यू इज ग्रेटर देन ओ पी। सर एक सेकंड, join OQ कर दिया फिर सर। Compare OQ and OP. OQ and OP. हाँ, तो OQ is greater than OP. Q is greater than OP. हाँ सर, यदि मैं Q की जगह कोई दूसरा भी पॉइंट लेता, यहाँ पे लू, यहाँ पे लू, यहाँ पे लू, यहाँ पे लू, लेकिन हमेशा जो भी पॉइंट लूंगा मैं, ओपी सबसे शॉर्टेस्ट डिस्टेंस आएगा। यदि मैं इस लाइन पे कोई सा भी पॉइंट लू, यदि यहाँ पे लू, यहाँ पे लू, यहाँ पे लू, यहाँ पे लू, लेकिन ओपी ही शॉर्टेस्ट आएगा। ओपी से कोई शॉर्टेस्ट हो ही नहीं सकता। ये सर नो, यस सर। उसका क्या मतलब हुआ, मतलब ये मतलब ओपी क्या है, परपेंडिकुलर है एक्स वाई के, बिकॉज ओपी इज द शॉर्टेस्ट डिस्टेंस। ओके, OP perpendicular है XY के, because why? Because OP is the shortest distance. Yes, sir. Okay, OP is the shortest distance. Shortest of all the distances. ऐसा लिख लो, OP is shortest. OP is the shortest of all the distance. Clear?
हेंस यस प्रूव दैट ओपी इज परपेंडिकुलर टू एक्स वाई, ठीक है। ओके तो यहाँ पे हमारी थ्योरम प्रूफ होती है। इसमें कोई डाउट है बताओ, नो सर। ठीक है। ये थ्योरम बहुत इंपॉर्टेंट है, एक बार फिर से एक बार पढ़ लो आराम से, क्योंकि आएगी, ये प्रूफ करने के लिए आएगी, दो नंबर में 100% चांसेस है इसके। हाँ सर आ गए। चलो ओपी तो सर मतलब ओपी शॉर्टेस्ट डिस्टेंस है, देयरफॉर ओपी क्या हो जाएगा, ऑटोमेटिकली परपेंडिकुलर। ठीक है सर। ओके फाइन, थ्योरम 10.1 यहाँ पे खत्म होती है। नाउ वी आर गोइंग टू स्टार्ट एक्सरसाइज 10.1, करें स्टार्ट। हाँ सर। ओके एक्सरसाइज 10.1, हाउ मेनी टेंजेंट्स कैन ए सर्कल कैन हैव, एक सर्कल में कितनी टेंजेंट्स हो सकती है भैया, ये सर्कल है कितनी हो सकती है, सर इनफाइनाइट। इनफाइनाइट। यहाँ से यहाँ से यहाँ से यहाँ से, तो व्हाट इज द आंसर फर्स्ट वन, इनफाइनाइट टेंजेंट कैन बी ड्रॉन थ्रू अ सर्कल, क्लियर। यस सर। नाउ सेकंड, फिलिंग द ब्लैंक्स, अ टेंजेंट टू अ सर्कल इंटरसेक्ट इट एट हाउ मेनी पॉइंट, सर वन वन पॉइंट, एंड वन पॉइंट इज नोन एज पॉइंट ऑफ कॉन्टैक्ट। Point of Second, fill in the blanks. A line intersecting a circle in two points is known as second. Second, sir. Yeah. A circle can have dash parallel tangents at the most. Kitni parallel tangents ho sakti hain circle ke circle mein? Only Ek, two. Do. हाँ sir. वही दो ही हो सकती हैं, ज्यादा तो नहीं हो सकती, इसके parallel बस एक ही, एक ही tangent इसके parallel. How many tangents can be there? Two. यस सर। ओके, द कॉमन पॉइंट ऑफ टेंजेंट टू अ सर्कल इज नोन एज पॉइंट ऑफ कॉन्टैक्ट। कॉन्टैक्ट, ठीक है। सो फिलिंग द ब्लैंक्स 10.1 ये खत्म हो चुके हैं। वन सेकेंड, टू पॉइंट ऑफ कॉन्टैक्ट, ओके। नाउ क्वेश्चन नंबर थर्ड, a tangent PQ at a point P of a circle of radius 5 cm meets a line through the center O at point Q so that OQ is 12. You have to find out the length of PQ. सबसे पहले सर्कल बनाओ, ओके। सेंटर ओ, जो हमको सबसे पहले जो सरल सरल डाटा है वो लिखो, सेंटर ओ, रेडियस 5 सेंटीमीटर, a tangent PQ, a tangent बन रही है PQ, ठीक है। ओ क्यू, ओ से लगाकर क्यू तक का डिस्टेंस 12 है, देखो ओ से लगाकर क्यू तक का डिस्टेंस 12 गिवन है, 12 सेंटीमीटर, तो ऑटोमेटिकली दिस विल बी पी एंड दिस विल बिकम व्हाट, 5 सेंटीमीटर रेडियस, यस और नो, दिस इज द फिगर। यस सर। अब हमने क्या पढ़ा था, जस्ट रेडियस इज परपेंडिकुलर टू टेंजेंट, तो ये एंगल कितना होगा भैया, ये 90 डिग्री, 90 के सामने वाला हमेशा क्या होता है सर, पर एक सेकंड सर बोलो, ये दोनों अगर ये है 5 है 12 है तो सर सर 5 12 13 भी तो हो सकता है ना सर। बेटा 90 डिग्री के सामने क्या होता है, इन राइट एंगल ट्रायंगल, इन फ्रंट ऑफ द 90 डिग्री ऑलवेज
तो 12 क्या है यहाँ पे? हाइपोटेनस है। जब 12 हाइपोटेनस हो चुकी है सर अपने को कैसे पता सर हाइपोटेनस है सर? बेटा 90 डिग्री के सामने क्या होता है? अपने को कैसे पता 90 डिग्री है पी वाला? बेटा थ्योरम 10.1 अभी तो पढ़ेंगे, ये तो सॉल्व परपेंडिकुलर टू टेंजेंट। हां अभी तो जस्ट पढ़ के आए हैं हम थोड़ी देर पहले, 5 मिनट पहले। रेडियस क्या होती है टेंजेंट की? क्या होती है रेडियस? 90 सर। तो रेडियस नहीं हुई टेंजेंट के 90 सर? तो मतलब अपन ने फिगर छोटी सी ऐसे बना रखी ना सर, मतलब हाँ फिगर के ऊपर मत जाओ, लेकिन हमें पता है ठीक है। यस सर क्लियर। तो हाइपोटेनस का स्क्वायर इज इक्वल टू परपेंडिकुलर का स्क्वायर प्लस बेस का स्क्वायर। हाइपोटेनस इज गिवन 12, उसका स्क्वायर 144। परपेंडिकुलर मान लो 5 25, बेस निकालना है कितना हो जाएगा? 119 अंडर रूट बेस सेंटीमीटर में आएगा। तो पीक्यू कितना आ जाएगा? द लेंथ ऑफ पीक्यू विल बी 119 सेंटीमीटर। क्लियर। 5 12 13 कब होता है? जब हाइपोटेनस ही हमारी 13 हो। हम यहाँ पे हाइपोटेनस 13 थोड़ी है, यहाँ पे हाइपोटेनस 12 है। तो ट्रिपलेट यूज होगा यहाँ पे, नहीं? यस सर। ठीक है, तो जल्दी जल्दी में 13 मत लगा के आ जाना, बाद में फॉर्मूला आ रहे तो जरा सी गलती हो गई। नहीं नहीं समझ में आया ना? नहीं तो अभी तुमने बोल दिया था 5 12 13। हाँ सर हो गया सर। ओके नाउ क्वेश्चन नंबर 4। ड्रॉ अ सर्कल एंड टू लाइंस पैरेलल टू अ गिवन लाइन सच दैट वन इज अ टेंजेंट एंड अदर इज अ सेकंड ऑफ द सर्कल। कुछ नहीं है, सर्कल बनाना है। फॉर एग्जांपल एक लाइन है, डायमीटर ही वो लाइन है हमारी मान लो, ठीक है, डायमीटर इज अ लाइन ए बी, इसके पैरेलल एक टेंजेंट बनानी है। सर तो डायमीटर तो एक तरह सेकंड ही हो गया ना सर? हाँ नहीं डायमीटर सेकंड कहाँ से होगा, डायमीटर लार्जेस्ट कॉर्ड सर। नहीं पर सेकंड भी तो हो जाएगा डायमीटर एक सर, क्योंकि वो भी तो दो सर्कल को दो पॉइंट को इंटरसेक्ट कर रहा है। हाँ हो सकता है, मतलब बोल सकते हैं, लेकिन ओरिजिनली डायमीटर इज नोन एज द लॉन्गेस्ट कॉर्ड। ओके क्लियर। सेकंड सेकंड क्या होती है? सेकंड आर पार निकलना चाहिए, सर्कल को बाइसेक्ट करते हुए बाहर निकलना चाहिए, दैट इज द मीनिंग ऑफ सेकंड। क्लियर। अब कॉर्ड क्या होता है? यहीं पे रुक जाती है कॉर्ड, और एक क्या बनाना है इसके पैरेलल एक सेकंड। तो सी डी एक सेकंड हो गया, एक्स वाई टेंजेंट और ए बी इज अ लाइन। क्लियर। क्वेश्चन नंबर 4। हाँ सर। सर पर अपने को तो एक्स वाई और सी डी बनानी थी ना बस। हाँ तो बीच की लाइन भी बनाओगे इसके पैरेलल, वो कौन सी लाइन फिर बनाओगे जिसके पैरेलल बना रहे हो, वो भी तो दिखानी पड़ेगी। ओके इस लाइन के पैरेलल बना रहे हो वो तो मेंशन करनी पड़ेगी ना, वन लाइन। यस सर। या नाउ थ्योरम 10.2। थ्योरम 10.2, 10.1 क्या थी? रेडियस इज परपेंडिकुलर टू द टेंजेंट। यस सर। The length of tangent drawn from an external point to a circle are equal. The length of the tangents drawn from external point to circle are equal. What do you mean by this? For example, this is a circle with a center O. An external point is Q.
पी क्यू विल बी पी क्यू, तो वॉट इज द थ्योरम, पी क्यू किसके बराबर होगा, आर क्यू के बराबर होगा, दिस इज द थ्योरम 10.2। मतलब एक एक्सटर्नल पॉइंट से यदि मैं टेंजेंट ड्रॉ करूँ टू अ सर्कल, देन दिस बोथ टेंजेंट विल बी इक्वल लेंथ, विल बी ऑफ इक्वल लेंथ, क्लियर, कैसी होगी, इक्वल लेंथ की होगी। हमको ये प्रूफ करना है, ठीक है, वी हैव टू प्रूफ दिस। सो इन ट्राइंगल ओ पी क्यू एंड ट्राइंगल ओ आर क्यू, वी नो दैट ओ पी इज इक्वल टू ओ आर, रेडियस ओ क्यू इज इक्वल टू ओ क्यू, कॉमन साइड एंड एंगल ओ पी क्यू इज इक्वल टू एंगल ओ आर क्यू, कितना है 90 डिग्री एज रेडियस इज परपेंडिकुलर टू द टेंजेंट। तो हाँ ये प्रूफ है, तो बाय विच प्रॉपर्टी, तो बाय आर एच एस, बाय आर एच एस by RHS, triangle OPQ is congruent to triangle ORQ. Why congruency? Congruency कब लगती है, जब length equal हो, radius equal है, common side की length भी equal है, therefore triangle OPQ is congruent to triangle ORQ. यदि triangle congruent है तो क्या होगा, PQ will be equals to RQ by CPCT, तो ये भी equal होंगे, क्लियर बाय CPCT, ठीक है, ओके, एक सेकंड, OPQ इक्वल, यस सर, ठीक है, तो एक बार रिवाइज करो थ्योरम 10.1 और 10.2 क्या क्या बोलती है दोनों थ्योरम। हाँ सर, गो थ्रू करो एक बार। क्योंकि थ्योरम, दोनों थ्योरम बहुत इम्पोर्टेंट है, ऐसा ना हो कि फिर कुछ तो थ्योरम 10.1 व्हाट सेज थ्योरम 10.1, थ्योरम 10.1 सेज रेडियस इज परपेंडिकुलर टू टेंजेंट, एंड थ्योरम 10.2 क्या बोलती है, थ्योरम 10.2 क्या बोलती है भैया बताओ सर, 10.2 क्या बोलती है सर, की लेंथ ऑफ जो दोनों टेंजेंट होंगे उनकी सेम होगी एक्सटर्नल पॉइंट से बनाए जाएंगी, तो सर हो गया, आगे समझो, ओके फाइन। नाउ एग्जांपल नंबर वन, एग्जाम्पल नंबर वन भी मोस्ट इम्पोर्टेंट है, प्रूफ आएगा, प्रूव दैट इन टू कॉन्सेंट्रिक सर्कल्स द कॉर्ड ऑफ लार्जर सर्कल विच टचेस द स्मॉलर सर्कल बाइसेक्ट इट एट द पॉइंट ऑफ कॉन्टेक्ट, ओके, मींस इसका स्टेटमेंट इंपॉर्टेंट ये लिखना, इन टू कॉन्सेंट्रिक सर्कल्स
कॉर्ड ऑफ लार्जर सर्कल विच टचेस द स्मॉलर सर्कल is bisected at the point of contact in two concentric circles the chord of larger circle which touches the smaller circle is bisected at the point of contact. ab ye kya hota hai hum samajhte hain. स्मॉल सर्कल ओके फाइन. देखो दिस इज द सेंटर ओ, दो कॉन्सेंट्रिक सर्कल्स हैं. दिस इज अभी कॉर्ड में बना रहा हूं. दिस इज द कॉर्ड ए बी. ए बी इज द कॉर्ड एंड पी इज द पॉइंट ऑफ कॉन्टेक्ट. क्या बोल रहा है इस चरण में, इन टू कॉन्सेंट्रिक सर्कल द कॉर्ड ऑफ लार्जर सर्कल. व्हाट इज द कॉर्ड? ए बी इज द कॉर्ड. ए बी क्या है? कॉर्ड है. Which touches the smaller circle at the point of contact is bisected. So P is point of contact. तो क्या होगा यदि बड़े वाले सर्कल की कॉर्ड छोटे वाले सर्कल से पास होती है? कहां से? पॉइंट ऑफ कॉन्टेक्ट से. तो क्या होगा? AP will be equals to PB. Okay? Clear है? बोलो यस और नो. सर ये तो प्रूव करना है ना? हाँ प्रूव करना है, लेकिन थ्योरम ये बोलती है. एग्जांपल वन जो हमसे पूछ रहा है ये है उसका स्टेटमेंट. क्लियर? यस सर. नाउ व्हाट आर गोइंग टू डू इन दिस सी. देखो मुझे क्या पता है, वी नो दैट ओपी इज परपेंडिकुलर टू ए बी. वाई ओपी इज परपेंडिकुलर टू ए बी? कैसे? कैन यू टेल मी वाई ओपी इज परपेंडिकुलर टू ए बी? ओपी के लिए ए बी क्या हो गई? टेंजेंट हो गई. यस और नो? एज ए बी इज टेंजेंट. As AB is क्या है? AB is tangent. Okay? For the inner circle? Yes or no? बताओ. क्या सर? AB क्या हो गई बेटा? OP perpendicular AB. क्यों? As AB is tangent. वो tangent. हाँ. Yeah. ठीक है. यदि टेंजेंट है, ओके, वी नो दैट ए बी इज टेंजेंट फॉर द इनर सर्कल. ए बी क्या है? ए बी इज अ कॉर्ड एंड ओपी परपेंडिकुलर ए बी. वी नो दैट एक चीज पड़ी है, परपेंडिकुलर टू द कॉर्ड बाइसेक्ट द कॉर्ड. पढ़ा है कुछ? याद है कहीं पढ़ा है हमने ऐसा कुछ? Perpendicular to the chord will bisect the chord at the point of contact. कहाँ पड़ा है बताओ? क्या सर? Perpendicular to the chord will bisect the chord. देखो OP क्या है? Chord है. और OP क्या है? Perpendicular AB है. So OP क्या हो जाएगा?
therefore op will be the bisector. op kya ho jayega, op will be perpendicular to the chord, bisect the chord, yaad hai padha tha humne. Perpendicular hai sir, to bisector kaise hoga sir? Acha perpendicular bisector. Yeah, op will be the bisector of the chord. ठीक है, तो एस परपेंडिकुलर फ्रॉम द सेंटर टू द कॉर्ड बाइसेक्ट द कॉर्ड. क्यों? ओपी विल बाइसेक्ट ऑफ द कॉर्ड. व्हाई? बिकॉज परपेंडिकुलर फ्रॉम द सेंटर बाइसेक्ट द कॉर्ड. ठीक है, एस परपेंडिकुलर फ्रॉम सेंटर टू द कॉर्ड बाइसेक्ट द कॉर्ड. परपेंडिकुलर टू द सेंटर ऑफ कॉर्ड bisect the chord. सिंपल सी बात है, परपेंडिकुलर बाइसेक्टर वाली डेफिनेशन है ये. यदि मैं कॉर्ड के सेंटर में से परपेंडिकुलर डालू तो क्या होगा? ये बाइसेक्टर होगा कि नहीं होगा? यस और नो? कॉर्ड का सेंटर है वो. हमें कैसे पता वो कॉर्ड का सेंटर? कैसे पता बताओ? Because OP is perpendicular to AB at point of contact. Point of contact क्या है यहाँ पे? Only P. So P क्या होगा? P will be the center. सुपर, कैसे हो सकता है बेटा सेंटर? कैसे हो सकता है? कहाँ पे टच कर रही है? सर्कल का पॉइंट ऑफ कॉन्टेक्ट और कॉर्ड का पॉइंट ऑफ कॉन्टेक्ट कहाँ पे हो रहा है? मैच P पे हो रहा है. Yes or no? हाँ, उसके अलावा कहीं हो रहा है क्या? नहीं. उसके अलावा से परपेंडिकुलर कहाँ ड्रॉ हो रहा है? वो से जो परपेंडिकुलर ड्रॉ हो रहा है, हमने थ्योरम क्या पढ़ी है? 10.1, रेडियस इज परपेंडिकुलर टू द कॉर्ड. तो कहाँ ड्रॉ हो रहा है? वो भी पी पे ड्रॉ हो रहा है. देयरफॉर पी क्या हुआ? सेंटर हुआ कि नहीं हुआ? अच्छा सर, ओके. देयरफॉर अब ओपी क्या हो गया? बाइसेक्टर हो गया. तो देयरफॉर एपी विल बी इक्वल टू पीबी. क्लियर? Therefore, AP will be equal to PB. Okay. लिखा? यस सर. ओके, फाइन. ठीक है, नाउ एग्जांपल नंबर टू. Example number two. Two tangents TP and PQ are drawn to a circle with center O from external point P. You have to prove angle PTQ is twice of angle OPQ. ये हमको प्रूव करना है. क्या प्रूव करना है? Angle PTQ. PTQ is twice of angle OPQ. ये हमको प्रूफ करना है. यू हैव टू प्रूफ दिस. क्लियर? तो सबसे पहले डायग्राम बनाओ सर. पर अगर मतलब कोई लाइन अगर किसी सर्कल को टच कर रही हो और कोई टच मतलब जो जहां पे भी टच कर रही हो पॉइंट पे, वो सेंटर हो जाएगा उसका? नहीं सर. तो आपने पिछले वाले में भी कहा था ना सर, ए बी देखो क्या था. मेरी बात सुनो, वहां पे दो कॉन्सेंट्रिक सर्कल थे, एक नहीं था, दो कॉन्सेंट्रिक सर्कल. दो कॉन्सेंट्रिक सर्कल में जो कॉर्ड है वो किसकी तरह बिहेव कर रही है? एज अ टेंजेंट.
जब कॉर्ड टेंजेंट की तरह बिहेव करे तो पॉइंट ऑफ कॉन्टेक्ट विल बी एक्ट एज सेंटर फॉर दैट पर्टिकुलर कॉर्ड. समझो, ये अंदर का सर्कल है, ये बाहर का सर्कल है. यदि इनर आउटर सर्कल की कॉर्ड छोटे वाले सर्कल के लिए टेंजेंट का काम करेगी तो पॉइंट ऑफ कॉन्टेक्ट विल बी एक्ट एज अ सेंटर फॉर द कॉर्ड. ओके, तो पॉइंट ऑफ कॉन्टेक्ट क्या होगा, विल बी द सेंटर फॉर द कॉर्ड. क्लियर? ओके सर. नाउ इस फिगर में देखो, एक एक्सटर्नल पॉइंट है टी, इससे दो टेंजेंट ड्रॉ करी, पॉइंट को बनाना चाहिए. This is external point T. यहाँ से दो tangent draw करता हूँ. सर हम tangent से draw कैसे करेंगे sir? Tangent कैसे draw करेंगे, मतलब ये tangent है ना, एक point of contact. देखो tangent क्या होती है, जो circle के सिर्फ एक point of contact से जाए, जैसे समझना tangent. अब ये क्या होगी, जब मैं radius से draw करूँगा, ये radius हो गई तो क्या होगा, radius को always perpendicular होती है tangent. This is the property. सर वो तो ठीक है, सर नहीं सर मैं बोलूं कि सर जैसे कंस्ट्रक्शन कैसे करेंगे, सर कंस्ट्रक्शन कैसे करेंगे, रफ रफ हैंड से कोई ऐसा परफेक्ट थोड़ी बनाना है सर. नहीं हमको तो सर सर कह रहे थे कि वो कुछ इसका परपेंडिकुलर, वो मतलब दूसरे चैप्टर में क्या सर, वो हाउ कंस्ट्रक्शन में है, इसमें नहीं है, कंस्ट्रक्शन में है सर. उसमें टेंजेंट बनानी है ना, पर टेंजेंट नहीं बनानी बेटा, उसमें लाइन को बाइसेक्ट करना है, क्योंकि इसमें बहुत सारा पोर्शन ओमिटेड भी. हम देखेंगे पहले कौन सा पोर्शन ओमिटेड है, ठीक है, डोंट वरी. अब इसमें फोकस करो, थ्योरम वाला क्वेश्चन, ये बहुत इंपॉर्टेंट चैप्टर है थ्योरम वाला. ये देखो, ये सेंटर ओ है, हमको क्या प्रूफ करना है, पी टी क्यू, एंगल पी टी क्यू, ये वाला एंगल इज ट्वाइस ऑफ ओ पी क्यू. इस एंगल के ये वाला एंगल यदि मैं इसका दो बार मल्टीप्लाई करूंगा तो इसके बराबर होगा. यदि इसको दो से मल्टीप्लाई करूंगा, मतलब ये एंगल इस एंगल का डबल है, सिंपल सी बात है. यू हैव टू प्रूव दिस, मतलब पी जो है वो उसका डबल होना चाहिए. हाँ, पी का. हाँ, क्लियर? यदि मैं दो बार एंगल पी से मल्टीप्लाई करूं, इट विल बी इक्वल टी. ओके, एंगल टी. सो फर्स्ट ऑफ ऑल राइट ऑल द गिवन डेटा, यू हैव टू प्रूव दिस. सो व्हाट इज द गिवन डेटा, ओपी इज इक्वल टू रेडियस, पीटी एंड क्यूटी आर द टेंजेंट्स, ओ इज द सेंटर ऑफ सर्कल, ये सब गिवन डेटा लिखना पड़ेगा. ऐसा हो सकता है ना सर कि जो वो है पी 90 हो जाएगा, क्यू 90 हो जाएगा सर. हाँ, और हम प्रूफ करेंगे. वेट वेट वेट, हम प्रूफ करेंगे. ओके, यहाँ तक लिख लिया? यस सर. ओके, नाउ लेट अस अज्यूम एंगल PTQ is equal to theta. हमने क्या अज्यूम किया, एंगल PTQ is equal to theta. अब मुझे पता है PT is equal to QT. PT is equal to QT. How? By theorem 10.2 क्या बोलती है, tangents are equal or the length of the tangent drawn from external point to a circle are equal. यदि ये दोनों इक्वल होंगे तो क्या होगा, देयरफॉर ट्रायंगल पी टी क्यू विल बी आइसोसेलस, देयरफॉर ट्रायंगल पी टी क्यू विल बी आइसोसेलस, यस और नो? पी टी क्यू, हाँ सर. अब यदि साइड्स इक्वल है तो ये वाले एंगल भी इक्वल हो जाएंगे, दिस और दिस. Therefore, angle TPQ
will be equals to angle TQP, yes or no? Angle opposite PPQ are PPQ equals to TQP sir क्यों? अच्छा प्लस एंगल टी क्यू पी प्लस एंगल टी पी क्यू कितना होगा तीनों एंगल का सम? एंगल सम प्रॉपर्टी 180 डिग्री ठीक है। अब पी टी क्यू व्हाट इज द वैल्यू ऑफ पी टी क्यू? थीटा। टी पी क्यू और टी क्यू पी बराबर है तो यहां पे लिख सकता हूं टी क्यू पी प्लस एंगल टी क्यू पी। हमें क्या चाहिए? हमें चाहिए क्या चाहिए बताओ सर? ये थीटा वाला चाहिए। थीटा वाला सही ठीक है वेरी गुड। सो मैं लिख देता हूं यहाँ पे इसको मैं लिख देता हूँ TPQ, TPQ प्लस एंगल TPQ इज इक्वल टू 180 डिग्री। ऐसा क्यों लिखा मैंने? बिकॉज इक्वल है। नाउ थीटा प्लस ट्वाइस ऑफ एंगल TPQ इज इक्वल टू 180 डिग्री। सो ट्वाइस ऑफ एंगल TPQ विल बी 180 माइनस थीटा, 2 का डिवाइड कर दो, देयरफॉर एंगल ऑफ TPQ विल बी 90 माइनस थीटा बाय 2। इसकी वैल्यू आई TPQ की वैल्यू आई 90 माइनस थीटा बाय 2। हमें क्या पता है? हमें पता है एंगल TPO इज द सम ऑफ एंगल TPQ प्लस एंगल क्या OPQ एंगल TPO। TPO देखो फिगर में TPO इज इक्वल टू TPQ प्लस OPQ। यस सर। हां सर। अब सर इससे ये भी जा सकता है सर कुछ नहीं सर। एंगल TPQ क्या होगा? 90 डिग्री पता है हमको, रेडियस परपेंडिकुलर टू टेंजेंट, यस और नो? सर एक सेकंड सर, क्या एंगल TPO की वैल्यू 90 डिग्री होगी कि नहीं होगी? एंगल TPO एक सेकंड सर, एंगल TPQ प्लस OPQ 90 डिग्री है सर। TPO हाँ सर 90 डिग्री है। ओके Why this is 90 degree? Because radius is perpendicular to tangent. अब TPQ की value रख दो यहाँ पे 90 minus theta by 2 plus angle OPQ as it is। हाँ यहाँ से मैं इसको बता देता हूँ। Transpose करो भैया, ये क्या हो जाएगा? 90 से 90 cut, theta by 2 is equal to angle OPQ। Therefore theta cut sir, हाँ तो theta by 2 और theta क्या है? We know that what is theta? Theta is angle PTQ equal to twice of angle OPQ as proved। Clear? हाँ हाँ sir, तो theta equals to 2 angle OPQ और तो angle PTQ PTQ equals to 2 angle OPQ। सर वो OPQ आया ना सर इसमें तो OPQ तो है। हाँ OPQ माना था। हाँ सर। हाँ सर ठीक है। Yes sir। ओके फाइन सर, मैं बोल रहा था सर आज का सर आज इधर ही कर दे सर। ओके खत्म करना यहीं पे। हाँ सर।